चिड़िया अपना रोटी का टुकड़ा बैठे खा रही थी के पीछे से गोरी कौवी आती है और चिड़िया का रोटी का टुकड़ा छीनकर भाग जाती है। रुको रुको मनहूस कौवी, तुमने मेरा रोटी का टुकड़ा छीन लिया। तुम दुष्ट हो, तुम बुरी कौवी हो। मगर गोरी कौवी कोई बात भी सुने बगैर वहाँ से भाग जाती है। कालू कालू, मैं चिड़िया की रोटी लेकर भाग आई हूँ। वाह गोरी, तुम तो बहुत तेज निकली। लाओ लाओ मुझे रोटी दो। वैसे भी मैंने रोटी खाए हुए मुझे महीने गुजर गए हैं। अच्छा किया तुम छीन के लाई हो रोटी मेरे लिए। दो, मैं खाऊंगा अब रोटी। कालू रोटी को देखकर खुशी से उछलने लगता है। कालू कालू, मैं तेजी से भाग के आई हूँ। मेरा तो गला ही सूख गया है। मैं नदी से पानी पी कर आती हूँ और तुम रोटी का ध्यान रखना, सारी ना खा जाना। ऐसे ही गोरी नदी से पानी पीने के लिए चली जाती है। गोरी को कौन सा पता चलेगा, मैं थोड़ी सी रोटी खा लेता हूँ। कालू कौवा ऐसा कहकर वो रोटी खाने लगता है। खाते खाते पता नहीं चलता कि कालू कौवा गोरी की सारी रोटी खा जाता है। थोड़ी देर बाद गोरी कौवी भी नदी से पानी पीकर आ जाती है। कालू कालू, मेरी रोटी कहाँ है? मेरी रोटी नजर नहीं आ रही। मैं यही तो रख के गई थी। गोरी गोरी, मुझे बहुत भूख लगी थी और मैं खाते खाते सारी रोटी ही खा गया। गोरी मुझे माफ करना। कालू, मैं चिड़िया से रोटी इसलिए छीन लाई थी ताकि हम दोनों रल मिलकर रोटी खा सके, और तुम मेरे बगैर सारी रोटी ही चट कर गए। कालू गोरी, तुम भी तो याद करो जब मैं तोते से अमरूद छीन कर आया था। तुम भी तो अमरूद सारा खा गई थी ना मेरा। फिर मैंने भी तो तुम्हें कुछ नहीं कहा था। मगर गोरी कौवी को कालू कौवे पर बहुत ही गुस्सा आया हुआ था। पास पड़ा बेलन उठाकर गोरी कौवी कालू कौवे को जोर से मार देती है और कालू कौवा बेहोश होकर नीचे गिर पड़ता है। ऐसे ही गोरी कौवी समझती है कि कालू कौवा मर गया है और गोरी कौवी रोने लगती है। कालू कालू, मैंने तो तुम्हें आहिस्ता से मारा था और मजाक में मारा है। कालू मुझे माफ करना। कालू प्लीज उठ जाओ। कालू कालू। गोरी भागी भागी चिड़िया के पास जाती है। चिड़िया जल्दी आओ, कालू को कुछ हो गया है। प्लीज मेरी मदद करो चिड़िया। चल चल भाग यहाँ से। मनहूस कौवी, तुमने मेरी रोटी क्यों छीनी थी? मैं तुम्हारी रोटी छीन के गई थी ना, उसकी वजह से ही कालू आज मर गया है। चलो ना, मेरी मदद करो। मगर चिड़िया गोरी की एक बात भी नहीं सुनती और वहाँ से चली जाती है। कबूतर कबूतर, मेरे साथ जल्दी चलो। तुम्हारा भाई कालू है ना, वो बोल नहीं रहा और उसे कुछ हो गया है। चलो जल्दी से चलो। फिर कबूतर गोरी कौवी के साथ कालू कौवे के पास जाता है। गौरी अब चुप कर जाओ। कालू कौवा कभी भी लौट कर नहीं आने वाला। कालू कौवा तो मर गया है। बेचारे कालू ने तो सिर्फ एक रोटी का टुकड़ा और पानी ही तो पिया था। कहाँ है कालू? मेरा कालू। कालू मुझे माफ कर दो। कबूतर वहाँ से चला जाता है और कालू कौवा भी होश में आ जाता है और गोरी कौवी की सारी बातें सुन रहा होता है। कालू, मैं तुमसे हमेशा लड़ाई करती थी। मैं तुमसे लड़ती थी। कालू, मैं तुमसे दाना छीनती थी। तुम मुझे माफ कर देना। अगर मुझे पता होता कि मेरे मारने से तुम मर जाते, मैं तुम्हें कभी भी नहीं मारती। हाय मेरा कालू। गोरी कौवी एक टोकरी में कालू को रखकर नदी में बहाने ले जाती है। कालू को नदी में बहाकर गोरी घर आ जाती है। कालू कौवा टोकरी से उठकर पास वाले पेड़ पर उड़कर आके बैठ जाता है। गोरी गोरी को देख के तो मेरी हंसी भी नहीं काबू हो रही थी।
जिंदा रहने से अच्छा है मरना। देखो अब मैं मर गया हूँ ना गौरी के लिए। अब गौरी मेरी कितनी इज्जत कर रही थी। गौरी ने कभी भी मेरे से इतनी इज्जत से बात नहीं की है। गौरी गौरी ने मुझसे बहुत प्यार से बात की है। अब मैं गौरी के सामने मर के ही जाऊंगा। अब गौरी से मैं तो खिदमत कराऊंगा, मैं नहीं, मेरी आत्मा।